पंजाब के बाद सैलाबी रेले ने सिंध का रुख कर लिया है। गुड्डू बैराज पर पानी की आमद में इजाफे से दरमियाने दर्जे का सैलाब रिकॉर्ड किया गया है और पानी का बहाव 3,90,000 क्यूसेक तक पहुंच गया है। फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन लाहौर के मुताबिक दरिया चनाब में हाई फ्लड की सूरत हाल है और हैड पंचत पर पानी का बहाव 5,17,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। जंग के 304 देहात ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं और 2,81,000 एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गई हैं। हैड त्रिम्बू में 5,43,000 क्यूसेक का रेला आइंदा 36 घंटों में मुल्तान पहुंचने की तवक्का है, जिसके पेश नज़र सुजाबाद और जलालपुर पीरवाला में एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है।